यो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे इस न्यू वीडियो में। जैसे कि आपको पता चल ही गया होगा कि थंबनेल से हम जा रहे हैं हमारे फार्म। तो तीसगांव में है वो फार्म। तो अभी हम निकलते हैं, तो बने रहिए इस वीडियो के साथ और इस वीडियो को एंड तक देखिए। और यहाँ पे देखिए काइट फ्लाइंग हो रही है और ये पीछे हमारा फार्म हाउस है। वो देखिए काइट फ्लाइंग और ये हमारा फार्म हाउस और ये उधर वेल है, एक वेल। इधर ही एक माउंटेन है बड़ा, जहाँ पे बॉम्ब स्फोट्स होते हैं, इलीगल तरीके से होते हैं बॉम्ब स्फोट्स। और यहाँ पे डिस्को। जूम कर थोड़ा, जूम कैसे करूँ जूम। ऑरेंज पतंग हमारी है और चोकड़ा है वो मेरे दोस्त का है। अब देखते हैं पेज लेकर कौन जीतता है। अरे वो लपेट, चल लपेट। और बंद कर। और ये देखिए, बंद कर, बंद कर। मेरी अभी से पकड़ो ना, पकड़ना। क्या आड़े में आड़ा पूरा आड़ा करो।
पीछे से वो आ रहा। और यहाँ पे मेरे एक भाई जी आ चुके हैं। ये यहाँ पे तम्मू भाई जी, मेरे भाई जी पतंग उड़ा रहे हैं यहाँ पे। और मैं यहाँ पे कॉफी पी रहा हूँ, देख सकते हो। ये पतंग उड़ा है तम्मू भाई जी। और वहाँ पे मेरा बहन और मासी भी उड़ा रहे हैं पतंग। पीछे जो है वो मेरे मासी उनकी पतंग है, और वो जो ऊपर है वो मेरे भाई जी की पतंग है, देख सकते हैं। अभी हम क्रिकेट खेल रहे थे और इसी समय हमारा बॉल घूम गया। वो श्याम भाऊ, उसने बहुत जोर से शॉट मारा, तो उसके जरिए हमारा बॉल किधर गिर गया है। काफ़ी अंधेरा हो चुका है, बड़ा ग्राउंड है बहुत, इसलिए हमें मिल नहीं रहा है वो बॉल। देख सकते हैं आप कितना बड़ा ग्राउंड है ये। इतने बड़े ग्राउंड में हमारा बॉल घूम चुका है, तो ढूंढने की कोशिश तो बहुत कर रहे हैं हम, और हम आशा करते हैं कि बॉल मिल जाए। बॉल मिल चुका है, ये देखिए ये बॉल है, जिसने घुमाया उसी ने ढूंढा था। श्याम पवार, इसने घुमाया और इसी ने ढूंढ निकाला। 3 hours later. तो दोस्तों अभी वो बॉल हमें मिल चुका था, लेकिन हम खेल नहीं पाए क्योंकि बहुत अंधेरा हो चुका था, तो बॉल भी नहीं दिख रहा था। तो अभी तो काफ़ी अंधेरा हो चुका है। मैं आपको टाइम, अभी ये मेरा छोटा भाई, एकदम छोटा भाई, अभी 8 बज रहे हैं, और वो ये है उसका भाई बड़ा। ये दोनों मेरे कजन्स हैं। तो अभी हाँ, तो अभी 8 बज रहे हैं, तो इसलिए हम बॉनफायर कर रहे हैं। आपको उसकी प्रिपरेशन बताता हूँ। और ये यहाँ पे हमारा श्याम भाऊ बॉनफायर लगाते हुए, अरे शेरी बाजू One hour later. तो दोस्तों अभी 8:45 हो रहे हैं रात के। तो अभी मैं आपको शाम का इंटरव्यू लूंगा। देखिए श्याम पवार, तो आपको कैसा लग रहा है हमारे फार्म पर आके? मुझे बहुत यहाँ पे अच्छा लग रहा है, बहुत यहाँ पे एकदम। हाँ, माइक भी दिख रहा है, माइक। यहाँ पे क्रिकेट और पतंगो उड़ाए, बहुत एकदम इतना अच्छा फील हो रहा है, बहुत एकदम परफेक्ट लग रहा है मेरे को यहाँ पे आके। तो पतंग से मुझे याद आया, मैंने आपकी एक पतंग काटा। लोगों के साथ आया मैं, पाजी उनके साथ यहाँ पे पेगो। तो पतंग, मैंने आपकी एक पतंग काटा चोकड़ा, आपको कैसा फील हो रहा था तब? वो गाइस, वो मेरी पतंग काटी थी उसने, मैं इस पे बहुत गुस्सा। मेरी पतंग गई वो बहुत दूर। एक्चुअली हमने कम पतंग लाए थे, तो मैंने उसकी पतंग काट दिया। गाइस, वो मेरे को बहुत पतंग की याद आ रही है, ऊपर कहाँ गई होंगी। हाँ, और आपने हमारे साथ क्रिकेट खेला, आपकी वजह से मेरे को बैटिंग नहीं मिली, आप कैसा फील कर रहे हो? मुझे बहुत एकदम ऐसी अलग टाइप की खुशी है। अच्छा, मुझे बैटिंग नहीं मिली इसलिए? हाँ, नहीं, मुझको ज्यादा भागने की जरूरत नहीं पड़ी इसलिए। तो ऐसे थिंकिंग थी हमारे श्याम पवार की। और यहाँ पे मेरे नाना। आपको कैसा लग रहा है हमारे खेत पे आके? बहुत अच्छा लग रहा, खुशी लग रही है। सही का माइक दो ना। नहीं, हमारा ये माइक है। ये माइक है? हाँ। तुम्हारे को कैसा लग रहा हमारे खेत में आके? हमें तो बहुत मजा आ रहा है, अभी तक एंजॉय कर रहे हैं। अभी 11-12 बजे तक यहीं रुको, हाँ, का मजा लो, सीखते बैठो। हाँ, और सामने बॉनफायर है हमारे। हाँ।
दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल तनवीर देव व्लॉग्स को। मैं अगली वीडियो भी जल्द लाऊंगा दोस्तों, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन बाय दोस्तों। It's caught in the crossfire.